कोई बाहर भी लगाए खड़े हो तो बताओ, अगर कोई बाहर खड़े हो तो फिर समंदर आ जाए। الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سیدنا نبی المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین صدق اللہ العلی العظیم وبلغنا رسوله النبی امین الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین اذن للتسلامیہ کو جرس معروف سے قبل آئیے ہمارا اپیل کر انتہائی احترام عقیدت کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت گنبد خضرہ والے آقا اور وہ نافذہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بیت السلام میں جھم جھم کا درود پاک کا ہتھیار جگہ بازرات پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد امام الجود والکرم وآلہ الکرام جو بارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج کا دن، یہ 12 ربیع الاول ہم جشن ولادت رسول مناتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جمہور علماء کا قول یہ ہے، ویسے تاریخ میں بڑا اختلاف ہے لیکن جمہور علماء اور خاص طور پر 1200 سال سے حرمین شریفین کے علماء 12 ربیع الاول ہی کو جشن ولادت رسول مناتے آئے۔ اور اب 12 ربیع الاول تھی، پیر کا دن تھا، صبح صادق کا وقت تھا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس خاندان گیتی پر پیدا ہوئے۔ آپ کی آمد ایسے وقت میں ہوئی کہ جب رات رخصت ہو رہی ہے، رات کا اندھیرا جا رہا ہے اور صبح کا اجالا آ رہا ہے، گویا کہ اللہ نے اشارہ دے دیا میں اپنا ایسا محبوب بھیج رہا ہوں، جب میرا محبوب آئے گا تو پھر کفر و شرک، گمراہی، ضلالت کی تاریکیاں چھٹ جائے گی، ساری کائنات میں نور پھیل جائے گا، ساری کائنات میں روشنی پھیل جائے گی۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ اگر اگلے انبیاء کرام کے حالات دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کسی کسی کے دو ہی امتی ہیں، کسی کے تین امتی، کسی نبی کے دو تو کسی کے تین۔ حضرت نوح علیہ السلام نے 900 سال محنت کی تو 85 مومن۔ تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ایک عظیم قوم ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے، حالانکہ حضرت عیسیٰ کے ماننے والے بھی مخصوص حواری تھے، تھوڑے سے لوگ تھے، بعد میں چل کر اس مذہب عیسائیت کو لوگوں نے اختیار کیا لیکن بعد میں عقیدہ ہی گڑبڑ ہو گئے، عقیدہ ہی خراب ہو گئے۔ بہرحال لیکن ایک امت یہ ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب کو امت کی بھی کثرت عطا فرمائی ہے، اِنَّا آتَيْنَا کَ الْکَوْثَرَ، محبوب ہم نے کوثر عطا فرمایا، اور کوثر سے مراد علماء فرماتے ہیں کثرت، اے محبوب ہم نے آپ کو ساری کثرت عطا فرما دی، نیکیوں کی کثرت، اعمال کی کثرت، خیر کی کثرت، بھلائی کی کثرت، ایمان کی کثرت، امت کی کثرت، علم کی کثرت، فضل و کمال کی کثرت، قدرت و اختیار کی کثرت، اے محبوب معجزات کی کثرت، ہم نے ساری کثرت آپ کو عطا فرمائی۔ تو اللہ نے اپنے محبوب کو ساری کثرتیں عطا فرما دی تو امت کی بھی کثرت عطا فرمائی۔ اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کل قیامت میں امتوں کی صفیں لگیں گی تو 120 صف میں ساری دنیا کے لوگ آ جائیں گے، حضرت آدم سے لے کر حضرت قیامت تک جتنے بھی لوگ پیدا ہوں گے سب کے سب 120 صف میں آئیں گے، 120 صفیں، سب ٹوٹل، ساری انسانیت آ گئی، اربوں خربوں جتنے بھی ہیں سب آ گئے 120 صف میں۔ سوچیں ایک صف کتنی لمبی ہوگی، 120 صفیں۔ سرکار فرماتے ہیں ان میں سے 80 صفیں ہماری ہوں گی، 40 صفوں میں 1,24,000 کم و بیش انبیاء کرام کی امتوں کی صفیں ہوں گی، 40 صف، 80 میں تو ہم ہوں گے امت محمدی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو اس ایسے یعنی پیارے وقت میں، صبح صادق کے وقت، بڑا سہانا وقت تھا، اللہ فرماتے ہیں جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز
साथ पे लाखों सलाम। हम लोग पढ़ते हैं उस दिल अफरोज़ साथ पे, जे साथ नहीं है, उस दिल अफरोज़ साथ पे लाखों सलाम, है ना। आज सलाम का एक शेर जो है उसकी भी इस्लाह हो गई, उस दिल अफरोज़, यानी कि अफरोज़ का माना होता है बढ़ाने वाला, बढ़ाने वाला। उस दिल अफरोज़ यानी उस दिल, वो दिन कि जिस दिन दिलों की खुशियाँ बिल्कुल अपरंपार हो गई, बिल्कुल बढ़ गई। तू कहते हैं उस दिल अफरोज साथ वक्त, वो घड़ी वो लम्हा कि जिसने हमारी खुशियों को दोबारा कर दिया, हमारे दिल को जगमग जगमग कर दिया, उस वक्त और उस लम्हे पर अल्लाह लाखों सलाम नासिल फरमाए, है ना। तो और ये वक्त पर सलाम भेजना ये अंबिया की सुन्नत है, ये अल्लाह की सुन्नत है। अल्लाह ने कुरान में इरशाद फरमाया हत यहया जिस दिन पैदा हो हत यहया पर सलाम, हत यहया पर सलाम। और फिर हत ईसा फरमाते हैं सलामुन अलैया यौम वुलितु व यौम उबअसु व यौम अमूतु व यौम उबअसु हय्या। हत ईसा फरमाते हैं कि सलाम हो मुझ पर उस दिन जिस दिन मैं पैदा हुआ, उस दिन जिस दिन मैं वफात पा जाऊं, और उस दिन जिस दिन दोबारा वापस कयामत में जिंदा उठाया जाऊं, तीनों अवकात में मुझ पर सलाम हो। तो अल्लाह ने इनका ये सलाम भी कुरान में बयान फरमाया, हम भी सलातो सलाम पढ़ते हैं। तो ये सलातो सलाम पढ़ना अल्लाह ने कुरान में हम पर लाजिम करार दिया। इन अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। तो हम सलाम पढ़ते हैं, कुछ लोग नहीं पढ़ते हैं, कुछ लोग तो दुरूद भी नहीं पढ़ते, कहते हैं दुरूद कसरत के साथ पढ़ना चाहिए। लेकिन अगर कोई हमारा नाक पढ़ने वाला एक बंदा मौजूद है, वो नाक पढ़ने गया है और उसने कहा कि नाक से पहले सारे लोग दुरूद पढ़ें, तो सब एक दूसरे का मुंह देख रहे हैं, एक दूसरे को देख कर हंस रहे हैं, एक दूसरे का मुँह देख रहे हैं, ये क्या कह रहा है, ये नई बिदअत, ये नई बिदअत, नाक से पहले दुरूद क्या ज़रूरत है, अबे पढ़ लेना, तेरे बाप का जाता क्या है। भाई नमाज के लिए पांच वक्त फिक्स है। अभी आप चाहो, चलो भाई सारे इतने सब जमा हुए, मैंने सोचा कि इतने सब जमा हो गए हैं, इतने जल्दी तो जमा होते नहीं, चलो मैं ज़ोर पढ़ा देता हूँ, भाई चलो इकामत को ज़ोर पढ़ाता हूँ, पढ़ा सकता हूँ, हाँ मेरे बाप की मर्ज़ी नहीं चलती ना मेरी चलती है, अभी मैं ज़ोर नहीं पढ़ा सकता, लेकिन दुरूद पढ़ना हो, सलाम पढ़ना हो, कहते 24 घंटा पढ़, कोई वक्त फिक्स नहीं। तो एक दूसरे का, हमारे मदरसे से नात के लिए भेजा था कंपटीशन में, तो बंदे ने कहा जैसे हमारी आदत है हम कहते हैं नात पाक से पहले पढ़ें दुरूद पाक, एक ने भी दुरूद नहीं पढ़ा। अबे दुरूद पढ़ लेता तो तेरी नानी मर जाती, नहीं पढ़ा, एक दूसरे का मुंह देखकर हंस रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं, दुरूद पढ़ने का कहा गया, मजाक उड़ा रहे हैं। और फसाइल दुरूद में बाकायदा पूरी किताब लिख डाली, तो सिर्फ फजीलत बयान करने के लिए लिखी, दुरूद नहीं पढ़ना, दुरूद पढ़। बहरहाल तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त पैदा हुए हैं, बड़ा सुहाना वक्त था, और जब सरकार पैदा हुए तो सारी कायनात में रोशनी फैली। अब ये कायनात में जो रोशनी फैली है, एक तो हिदायत की रोशनी, लेकिन एक सरकार के नूर की रोशनी, वो रोशनी सिर्फ फरिश्तों ने देखी है या फिर ख़ास मखलूक़ात ने देखी, हो सकता है जानवरों पत्थरों दरख्तों ने देखी हो, सिर्फ इंसान ने नहीं देखी। इंसानों में सैयदा हलीमा ने देखी है, सैयदा हलीमा ने देखा कि उनके जिस्म से एक नूर निकला आसमान तक गया, उस नूर में आपने मुल्क शाम के महल्लात देख लिए हैं। और हत उम्मे उस्मान, नाम था फातिमा, हत अब्दुल्लाह इब्न उस्मान की, हत उस्मान इब्न अब्दुल्लाह की माँ हैं उम्मे उस्मान। आप फरमाती हैं कि जब सरकार की विलादत हुई है तो मैंने देखा कि अल्लाह ने आसमान को के सितारों को ज़मीन के बिल्कुल इतना करीब कर दिया कि मुझे लगता था कहीं हम पर गिर ना जाए, कहीं गिर ना जाए। पता चला इस ज़मीन को सजाने के लिए अल्लाह ने सारे आसमान के सितारों को नीचे कर दिया, है ना। आज हम कुमकुमों से अपने घरों मस्जिदों को सजाते हैं, अल्लाह ने सितारों से इस दुनिया को सजाया था। अल्लाह ताला हमें सुबह कयामत तक हमें और हमारी नस्लों को जश्न विलादत रसूल मनाने की तौफीक अता फरमाए। दस, हाँ पंद्रह आदमी, हाँ कहना ही है तो
अब आज जो है हम हर साल निकालते थे जश्न विलादत रसूल का जुलूस, हर साल निकालते थे तो बड़ी शान से धूमधाम से निकालते थे। फिर अभी दरमियान में कोरोना का वक्त गुजरा, उसमें हमने निकाला ही नहीं, इसलिए सब पर पाबंदी थी, सब घर में बंद थे। अभी साल थोड़ी बहुत रुखसतें और छुट्टियां मिली हैं, लेकिन पाबंदियां फिर भी बहुत ज़्यादा है, पाबंदियां बहुत ज़्यादा। तो जुलूस की जो परमिशन मिली वो भी इसलिए दे दी गई कि हर साल निकालते हैं तो सिर्फ दो जुलूस, एक बड़ी दरगाह का एक हमारा, दो जुलूस की परमिशन, और वो भी सिर्फ 15 आदमी, सिर्फ 15 आदमी, 15 से एक भी ज़्यादा 16वां नहीं आना चाहिए, सिर्फ 15। तो अब ये 15 आदमी किन्हें लेना, किसको ले जाना, ये एक बड़ा मसला है। हर कोई चाहता है कि हम शरीक हों, लेकिन अब मसला ये कि सिर्फ 15। तो अब अगर आप चाहें तो अपने अपने, एक घिलकड़ी है, देवचंद चाल है, मुस्लिम सोसाइटी है, गाड़ा चाल है, 3-3 आदमी आप पसंद कर लें और खड़े हो जाएं, ताकि हम उन्हें पसंद कर चूज़ कर लें कि भाई ये आएंगे आपके मोहल्ले से, ये 3 आपके मोहल्ले से, ये 3 आपके मोहल्ले से, ये 3, ताकि भाई किसी को, ये भी अल्लाह के रसूल की सुन्नत है। हजरत अस्वद खाने काबा में लगाना था, सब में झगड़ा हो रहा था, हमारा आएगा, हमारा लगाएगा, सरकार ने है ना फरमाया कि एक चादर बिछाओ, उसमें हजरत अस्वद रख दो, हर कबीले का एक एक आदमी सरदार जो है वो हाथ लगा ले, गोया कि पूरा कबीला आ गया। तो आपके मोहल्ले के 3-3 आदमी चलें पसंद करें। हाँ, देवचंद चाल का एक बच्चा खड़ा हो गया है, देवचंद चाल से, बाकी किसी को आना नहीं है तब तो बहुत अच्छा, अगर नहीं आना, हाँ आइए, एक घिलकड़ी से एक, आप घिलकड़ी 2, आप गाड़ा चाल 1, गाड़ा चाल 2, एक घर के तो नहीं है ना, सब अलग अलग घर के हैं जी, ठीक है। आप घिलकड़ी कितने हुए, घिलकड़ी के 3 हो गए ना, ये 3 घिलकड़ी के हो गए, चलें। आप मुस्लिम सोसाइटी से जी, 3 गाड़ा चाल हो गए, और कोई आप तीनों जो है ना उधर, या तो उधर बाहर निकल जाएं, ये 3 घिलकड़ी 3 गाड़ा चाल, चल जी, एक मुस्लिम सोसाइटी है, मुस्लिम सोसाइटी, देवचंद चाल, मस्जिद चाल, और कोई, गए अब ये मस्जिद चाल वाले हैं, देखें नहीं ऐसा नहीं है, मैं तो अलग ही आऊँगा, 4 मोहल्ले के 3 हैं तो 12 होंगे, 15 की ज़रूरत, 1 मैं हूँ, 2 ट्रस्टी है ना, चलो देखो इस बार देख लो, गिनती करके मेरे को बता दो कितने हुए, तो उसी हिसाब से मैं फिर जी देवचंद चाल के बाकी। हाँ बताएं क्या हुआ, देवचंद चाल वहाँ चले जाओ ताकि पता चले गिनती कितनी हुई, देवचंद चाल मुस्लिम सोसाइटी जो भी है। अब बाकी जितने बचेंगे वो या तो यहाँ बैठकर महफिल करें, एक तो ऑप्शन, या हम अभी दुआ करके ख़त्म करते हैं तो उसके बाद आप अलग से टोपियों भी उतार दें, जेब में डाल दें, मस्जिद दरगाह पहुँच जाए, फिर हम आकर दरगाह पे आपसे मुलाकात करेंगे इंशाअल्लाह। भाई जुलूस में 15 की है, वो कहते हैं एक जगह, अभी मस्जिद में 400 आदमी, अफसोस है ना कि यहाँ 400 की इजाज़त है, हैं 400 आदमी हैं, हर साल बहुत कूदते थे हम आएंगे, जब कोरोना था ना तो सबको धमाल यानी पड़ी हुई थी कि हमको आना है, ये क्योंकि इजाज़त चाहिए, इजाज़त चाहिए, अभी दिए हैं तो आना, 400 कहाँ है, 400 आदमी नहीं है। अब जुलूस में 15 की इजाज़त हो 15, फिर आप दरगाह पर 400 जमा हो जाएंगे कोई मसला नहीं, दरगाह पर 400 जमा होंगे कोई मसला नहीं, लेकिन जुलूस में सिर्फ 15, तो ये हमारी प्रॉब्लम है ना।
यही सब पढ़ेंगे जितने आए, वही सब पढ़ेंगे जो आए। मैं तो कुछ नहीं बोल रहा आप लोगों के लिए, जो पढ़ने वाले हैं उनको जुलूस में ले लेते हैं और बाकी सब बगैर टोपी के लिए दरगाह शरीफ में बुलाता है। मैं नहीं हूँ ऐसे आवाज बैठी भाई हाँ। और एक ऐलान समाज फरमा लें आप लोग, तो अभी जैसे आए हैं वैसे रात में ईशा की नमाज़ के बाद भी फिर हमारी ऐसी महफिल होने वाली है ना, मिलाद की नाते भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह। जिसको पढ़नी होगी ना सबको मौका दिया जाएगा। रफीक भाई और हमारे मोइनू भाई जितने भी हैं, नजरू भाई हो या जितने भी हैं, सबको इंशाल्लाह।